दिल्ली के चिड़ियाघर में गुरुवार दोपहर उस वक्त अफरा तफरी फैल गई जब एक युवक 8 फुट गहरे शेड के बाड़े में कूद गया। वहां मौजूद पर्यटकों ने घटना के तुरंत बाद शोर मचाना शुरू कर दिया और युवक को बाहर आने के लिए कहने लगे। शोर शराबा सुनकर चिड़ियाघर में तैनात सुरक्षाकर्मी बाड़े के पास पहुंचे और इसकी जानकारी चिड़ियाघर प्रशासन को दी। सूचना मिलने पर कर्मचारियों ने शेर को बेहोश कर युवक को सकुशल बाहर निकाला। युवक की पहचान पूर्वी चंपारण बिहार निवासी रेहान खान 21 साल उम्र के तौर पर हुई है। दक्षिणी पूर्वी जिला पुलिस उपायुक्त चिन्मय बिस्वाल ने बताया कि प्रारंभिक स्तर पर पता चला है कि युवक मानसिक रूप से बीमार है। फिलहाल निजामुद्दीन थाना पुलिस उससे पूछताछ कर आगे की कार्रवाई कर रही है। युवक जिस शेर के बारे में कूदा था, शेर का नाम सुंदरम है और वह 10 साल का है।